नमस्ते, वेलकम टू टेस्टी किचन। आज हम बनाएंगे वनीला एंड चॉकलेट पुडिंग। ये पुडिंग खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं, बच्चे बड़े सबको अच्छे लगेंगे। तो आइए शुरू करते हैं वनीला एंड चॉकलेट पुडिंग बनाना। वनीला पुडिंग बनाने के लिए चाहिए कॉर्नफ्लावर 1/4 कप, शुगर 1/3 कप, सॉल्ट 1/4 टीस्पून, एग 1 पीस, मिल्क 2/3 कप एंड 2 कप, वनीला एसेंस 2 टीस्पून। सबसे पहले एक बोल में हम कॉर्नफ्लावर, शुगर, सॉल्ट एक साथ में मिलाएंगे। ऐसा करके एक साथ में मिलाएंगे। अब हम ये साइड में रख देंगे। दूसरा बोल लेंगे। दूसरा बोल में दूध मिलाएंगे, अंडा डालेंगे, उसको एक साथ में मिलाएंगे। देखिए ये हो गया है। अब हम कॉर्नफ्लावर वाला मिश्रण में ये थोड़ा थोड़ा करके डाल देंगे और मिक्स करते रहेंगे। ऐसा करके मिक्स करते रहेंगे। अब हम बचा हुआ दूध इसमें मिलाएंगे। अच्छा से मिक्स करेंगे। देखिए पूरा मिक्स्ड हो गया है। अब हम कढ़ा लेंगे, गैस ऑन करके ये गरम करेंगे। कढ़ा गरम हो गया है। अब हम दूध डालेंगे। दूध को थोड़ा उबाल लेंगे। देखिए दूध थोड़ा उबालने लगा है। अब हम गैस बंद कर देंगे। अभी हम ये दूध को थोड़ा ठंडा करेंगे। थोड़ा ठंडा हो गया है। अभी हम अंडा और कॉर्नफ्लावर वाला मिश्रण दूध में डालेंगे और थोड़ा थोड़ा करके हिलाते रहेंगे। अभी हम फिर गैस ऑन करेंगे। ऑन करके फिर अच्छी तरह से ये मिश्रण मिलाते रहेंगे। अब हम इसको मीडियम फ्लेम में गरम करेंगे जब तक ये गाढ़ा ना हो जाए। गाढ़ा करने के समय ये लगातार मिलाते रहेंगे। ऐसे करके मिलाते रहेंगे। ऐसे करके मिलाते रहेंगे धीरे धीरे। देखिए कितना गाढ़ा हो गया है। अब हम गैस बंद कर देंगे। गैस बंद कर देके ये हटा देंगे। अब हम इसमें वनीला एसेंस डालेंगे 1 टीस्पून और 1 टीस्पून 2 टीस्पून मिलाएंगे। ऐसे करके मिलाएंगे और लगातार हिलाते रहेंगे। ऐसे करके हिलाते रहेंगे, नहीं तो गुठली बन जाएगा। देखिए कितना मुलायम वनीला कस्टर्ड बना है। देखिए कितना मुलायम, कितना सुंदर, कितना मुलायम कस्टर्ड बना है वनीला कस्टर्ड। हमारा वनीला पुडिंग तैयार हो गया है। अभी हम चॉकलेट पुडिंग बनाएंगे। चॉकलेट पुडिंग का इंग्रेडिएंट्स भी सेम रहेगा, बस कोको पाउडर 1/3 कप लगेगा। वनीला पुडिंग में जैसे कॉर्नफ्लावर, सॉल्ट, शुगर,
मिला के मिक्सर तैयार किए थे वनीला पुडिंग में, बिल्कुल उसी तरह कोको पाउडर साथ में मिला के चॉकलेट पुडिंग तैयार करेंगे। देखिए ऐसे मिलाएंगे। देखिए ये मिक्स्ड हो गया है। बिल्कुल हम उसी तरह से चॉकलेट पुडिंग बनाएंगे। तैयार हो गया है। अब हम इसको ग्लास में अलग अलग तरह से डालेंगे। देखिए इस तरह से रखना है। देखिए हम इस तरह से डालेंगे। अब हम ऊपर से चॉकलेट पुडिंग डालेंगे। इसको पूरा फुल कर देंगे। ऐसा करके फुल कर देंगे। देखिए इस तरह से हम पुडिंग डाल दिया है। अब हम ऊपर से ऐसा करके प्लास्टिक रैप देंगे। ऐसा करके प्लास्टिक रैप देंगे। ऐसा करके देखिए ऐसा करके प्लास्टिक रैप देंगे। ये हो गया है। अब हम इसको फ्रीज में 3 घंटे तक रख देंगे। वनीला एंड चॉकलेट पुडिंग बन के तैयार है। प्लास्टिक रैप हटा देंगे और गार्निश करके चिल्ड सर्व करेंगे। वनीला एंड चॉकलेट पुडिंग सर्व करने के लिए तैयार है। आप इसे घर में बनाइए, घर में बड़े छोटे सबको खिलाइए और इस डिलीशियस पुडिंग का मजा लीजिए। एक बार फिर मिलते हैं टेस्टी किचन में और एक नया रेसिपी के साथ। धन्यवाद।